हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आशा करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, आज हमारे पास एक यूबॉन की नेक बैंड आई है, जिसको हम ठीक करेंगे। इसमें माइक नहीं बोल रहे हैं एक भी, दोनों में से। तो ये न्यू माइक डालेंगे जो हम मार्केट से लेके आए हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पूरा वीडियो देखना, सबको समझ में आ जाएगा। इसमें आप लोग स्किप कर देते हैं, फिर कहते हैं कि समझ में नहीं आ रहा सर। अभी हम पुराने माइकों को निकालते हैं। ये मार्केट से लेके आए हैं न्यू स्पीकर, ये डालेंगे इसमें। दोस्तों, वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, तभी कुछ समझ में आएगा। थोड़ा इसका तार बारीक होता है, तो अच्छे से सोल्ड करना पड़ता है सोल्डर से।
हल्का सा डॉक्टर टेप का उपयोग करेंगे अब, जिससे हमारी वायर आपस में टच ना हो। जो वायर हमने पीसीबी से कनेक्ट की है उसके साइड से हल्का सा ग्लू डालेंगे, जिससे हमारी वायर चिपक जाए और खींचे नहीं। दोस्तों हमारी नेक बैंड ओके हो गई है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, जिससे और भी अच्छी वीडियो आप लोगों तक हमारी पहुंचती रहे। धन्यवाद दोस्तों। राधे राधे दोस्तों।